विनय त्रिपाठी एडवोकेट। कौन कौन सी है बार में, क्या चाहते हैं? हम बार में बदलाव चाहते हैं, इसलिए चाहते हैं बार वही प्रत्याशी रिपीट हो रहे हैं और जो कोरोना काल का पैसा आया वो सब बंदर बांट हुआ है। सभी जो भी अभी तक बताई रहे सब चोर रहे। ठीक, बार बेंच में तालमेल बिल्कुल भी नहीं रहा। अगर शुक्ला जी अध्यक्ष बनते हैं, हम लोगों की मंशा और हम सब शुक्ला जी के साथ हैं, परिवर्तन के साथ हैं। इस बार परिवर्तन होके रहेगा, करना ही है। ये है कि बार जो है सुचारू रूप से चलना चाहिए। जो बार में अव्यवस्था हुई है वो इतनी ज़बरदस्त हुई है कि पूरी बार का पता नहीं है। बार को तो बेच दिया है, पूर्व पदाधिकारियों ने बार को बुरी तरह से बेच दिया है और सभी जूनियर अधिवक्ता भी पीड़ित हैं और सीनियर अधिवक्ता भी पीड़ित हैं। तो कम से कम इतना बदलाव होना चाहिए कि जो एक समाज में अच्छी प्रतिष्ठा रहे, बार की प्रतिष्ठा रहे, ऐसा काम होना चाहिए। एक सक्षम, मैं सुनील शुक्ला, एक सक्षम अध्यक्ष की तलाश थी जो हम लोगों को पूरी होती दिख रही है और जो सोमवार को पूरी हो जाएगी। समस्या कौन सी है महाराज? समस्या सब निदान होगी, जो भी समस्या बाहर की शुक्ला जी सक्षम में पूरी कर देंगे। भाई साहब, नाम क्या है आपका? हमारा नाम योगन कुमार मिश्रा है, मैं जूनियर अधिवक्ता हूँ। योगी जी, दिक्कत है कौन सी बार में? यहाँ पे महिलाओं के लिए पिंक टॉयलेट की व्यवस्था की जाएगी शुक्ला जी के जीतने के बाद, और पुरुषों के लिए भी बहुत सारी समस्याएं। जूनियर अधिवक्ताओं को प्रैक्टिस करने के दौरान कुछ पैसे दिए जाएंगे, 2000 रुपये सर जैसा बता रहे मासिक, 2000 रुपये, जिससे उनका स्तर थोड़ा सुदृढ़ रहेगा। धीरे धीरे उनकी प्रैक्टिस और आगे बढ़ेगी। मेरा नाम दिशांत नायक है और मैं जिला अधिवक्ता संघ के अंदर वोटर हूं। मैं बताना आपको ये चाहता हूं, जो कल स्पीच दिए हमारे जो अध्यक्ष जी थे, उन्होंने जो स्पीच दी है मुकदमेबाजी, आप ये देखिए इस जिला अधिवक्ता संघ के अंदर जो सबसे ज़्यादा मुकदमे लिखे गए उन्हीं के कार्यकाल में लिखे गए हैं, उन्हीं के कार्यकाल में वकील जेल गए हैं। उन्होंने दुष्भावनाओं से ये सारी लोग इकट्ठे होकर सिर्फ ऐसे मोदी जी के लिए सारा विपक्ष इकट्ठा हो गया है, इसी तरह ये माननीय शुक्ला जी के लिए सारा विपक्ष इकट्ठा हो गया है और वो चाहते हैं कि हम लोग बार के अंदर चोरी करते रहे, जो कि शुक्ला जी आकर उसका पूरा पर्दाफाश करेंगे और हमारे जिला अधिवक्ता संघ के लिए बहुत बढ़िया अध्यक्ष मिलने वाला है, जो कि हमें सम्मान दिलाएगा। झांसी के अंदर हर कोई डिपार्टमेंट के अंदर वकीलों को सम्मान मिलेगा और आने वाले कार्यकाल को हमारे लिए बहुत अच्छा आने वाला है। बहुत बन गई कि रिपीटेशन बार बार होता रहा और इन लोगों ने ना तो कभी जनरल बॉडी की मीटिंग बुलाई, ना कभी इन्होंने वकीलों के हित में सोचा। वकीलों का जितना उत्पीड़न हुआ वो इन लोगों के कार्यकाल में हुआ। आज स्थिति ये बनी हुई है कि वकीलों का ना तो कहीं किसी पुलिस में सम्मान है, ना आज न्यायालय में कोई सम्मान है। उस सम्मान की लड़ाई के लिए आज शुक्ला जी मैदान में, और जो जन समर्थन उनको मिल रहा है अधिवक्ताओं का, उससे ये लगता है कि परसों जो है शुक्ला जी के फेवर में वोट डालेंगे और मुझे उम्मीद है कि उनकी विजयश्री प्राप्त होने के बाद में वकीलों का खोया सम्मान पुनः। हम लोग ये चाहते हैं कि बदलाव हो। ये चुनाव कोई 5 साल के तो है नहीं, 1 साल में हम अगले आदमी को भी देखें। सामने वाले को केवल ये डर है कि कहीं ये घपले उजागर ना हो जाए। घपले ये हो गए कि कोविड का पैसा आया है ना, वो पैसा आया। दूसरा ये है, पूरा रिकॉर्ड हमारे पास है, हम लिए हैं, ये है 2015-16 में जो आय व्यय का विवरण दिया, ये 82,23,731 है ना, ये इनका ये देखिए आप। 2016-17 95,44,154, ये जो पैसा है इसका हिसाब हो जाए एक बार, है ना। और ये देखिए 90,04,785, ये पैसा जो है इसका जब तक ये पैसा हम लोगों का है, ये सरकार ने अगर हम लोगों को दिया है या हम लोगों के उससे कटा है, तो इसका कम से कम हम लोगों को हिसाब तो पता होना चाहिए। तो इसलिए पूरी तरीके से ये है कि अब की बार बदलाव हो और इसका निर्णय हो। माहौल बिल्कुल एक पक्षीय है। चंद्रशेखर शुक्ला के पक्ष में माहौल, पूरी कचहरी के अधिवक्ताओं ने पूरा उनका चुनाव अपने हाथों में ले लिया है। पूरे कचहरी के अधिवक्ता चुनाव चंद्रशेखर शुक्ला का लड़ रहे हैं और जो विपक्षी उम्मीदवार हैं उनकी पोजीशन ठीक नहीं है। बहुत ज़बरदस्त चल रहा है और आम अधिवक्ता और नए अधिवक्ता एक नया माहौल चाह रहे हैं। इस काल में मैं निवर्तमान कार्यकारिणी सदस्य रहा हूँ, जो मैंने कार्यकाल में देखा है अपने, बिल्कुल अधिवक्ताओं की जो सम्मान की बात है बिल्कुल 0 लेवल पर है। और इस बार अधिवक्ताओं का सम्मान बरकरार है और सम्मान बढ़ना चाहिए। और इस बार सचिव का जो अध्यक्ष का चुनाव है बड़ा दिलचस्प होगा और युवा अधिवक्ता दम से अपना समर्थन देके नया चेहरा और नए उम्मीद के साथ उतरेगा। बार का खुशहाल माहौल होगा। के अधिवक्ता ये चाहते हैं कि उनका अध्यक्ष ऐसा हो जो उनके लिए हमेशा सुख दुख में उनके साथ खड़ा रहे और किसी भी समस्या के निराकरण के लिए कभी पीठ दिखाने वाला ना हो, निर्भीक हो, निडर हो
और हर चीज़ के लिए उनके लिए कदम से कदम मिलाकर चलने वाला हो। ऐसे चुनाव की पोजीशन इस समय बिल्कुल ठीक है, क्योंकि इसके पहले जो हुआ है और आगे संभावना है कि अब वो नहीं होगा। जैसा कि अधिवक्ताओं का शोषण हुआ है और हर व्यक्ति को मौका मिलना चाहिए और लोकतंत्र में हर किसी को मौका देना भी चाहिए। तो वैसे तो हमारे समझ में चंद्रशेखर शुक्ला को लोगों को वोट देना चाहिए, क्योंकि अधिवक्ता हित में ही काम होना चाहिए। इस बार समस्त अधिवक्ता बंधुओं ने स्वयं से चुनाव लड़ रहे हैं। चंद्रशेखर शुक्ला चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, उनका चुनाव पूरे अधिवक्ता वर्ग ने उठा लिया है। अपने भाई साहब अधिवक्ता वर्ग ने स्वयं चुनाव परिवर्तन के लिए, यहाँ अधिवक्ताओं के सम्मान के लिए, जो अधिवक्ताओं की पिछले कई वर्षों से जो गरिमा गिरी है, बार संघ की जो गरिमा गिरी है कि यहाँ जुडिशियरी से लेके, यहाँ स्टाफ से लेके, पुलिस प्रशासन में सब जगह जो छवि खराब हुई है, उसके बदलाव में लोग चंद्रशेखर शुक्ला में अपना प्रतिबिंब देख रहे हैं। उनसे एक आशा है और उसी आशा में वो खरे उतर रहे हैं और लोगों ने स्वयं उनको प्रत्याशी बनाया, वो अपने आप में नहीं लड़े। ये आज की स्थिति तो यही लगती है कि अब चुनाव जो है वो अधिवक्ताओं ने स्वयं शुक्ला जी के लिए ले लिया है और अब जो है वो चुनाव अब अधिवक्ता लड़ रहे हैं शुक्ला जी के लिए। पोजीशन बहुत अच्छी है, क्योंकि सारी युवा टीम इस समय चंद्रशेखर शुक्ला जी का सपोर्ट कर रही है और हम सब लोग चाहेंगे कि आगामी जो यानी चुनाव हो रहा है उसमें यानी जीत यानी सुनिश्चित हो।